हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप सबको पढ़ाने वाली हूँ एनिमल्स नेम। कितने एनिमल्स के साउंड्स आपको पता है वो मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट, DOG, डॉग, मतलब कुत्ता। सेकेंड, LION, लॉयन, यानी कि शेर। थर्ड, CAT, कैट, यानी कि बिल्ली। फोर्थ, DUCK, डक, यानी कि बत्तख। फिफ्थ, MONKEY, मंकी, यानी कि बंदर। सिक्स, HEN, हैन, यानी कि मुर्गी। सेवन, OAT, गॉड, मतलब बकरी। एट, ELEPHANT, एलिफेंट, यानी कि हाथी। नाइन है HORSE, हॉर्स, HORSE, हॉर्स। 10, COW, काउ। तो कैसी लगी आज की वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और ऐसी और वीडियोस के लिए मुझे फॉलो करिएगा।